चलो दोस्तों, ये वीडियो लास्ट तक देखना। ये देख सकते हैं, ये आवाज़ आ रही है, बोल रहा है ये बच्चा अपना चप्पल उतार दिया, देख सकते हो। और ये चले जा रहे हैं, ये अभी भी आवाज़ आ रही है। तो ये अच्छा बेटा, ये पकड़ो। जिसे बोलता है वो भी निकाल रहे हैं चप्पल। ये देख सकते हो, ये लोग भाग रहे हैं और जा रहे हैं, फिर भी जो है आवाज़ आ रही है। ये देख सकते यहाँ से आवाज़ नहीं आ रही, वहाँ से आवाज़ आ रही है। देख सकते यहाँ से आवाज़ आ रही है। फिर भी